सो फाइनली गाइज अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम में बोट के चीट कोड को ऐड कर दिया जा रहा है। देख सकते हो कुछ इस टाइप के दिखने में हमारी बोट लगती है। और तो और गाइज इसका चीट कोड ऐड हो गया है। अगर गाइज आप सभी लोग बोट का चीट कोड जानना चाहते हो तो यार फटाफट से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में ज्यादा से यस कमेंट कर देना ताकि गाइज आप सभी लोग को बोट का चीट कोड दे दिया